जंगल का राजा। विस्तृत अफ्रीकी सवाना के मध्य में, जहां सुनहरे घास समुद्र की तरह लहराते थे और सूर्य का शासन सर्वोच्च था, वहां बाराफू नाम का एक शक्तिशाली शेर रहता था। वह दूर दूर तक जंगल के राजा जितना चौड़ा पेड़ों के कारण नहीं, क्योंकि पेड़ कम थे, बल्कि उसकी ताकत, बुद्धि और साहस के कारण। बारफू सबसे बड़ा शेर नहीं था जो कभी रहा हो, नहीं सबसे जोरदार, लेकिन वह अपने आप को एक शांत गरिमा के साथ ले गया, जिससे अन्य जानवर सम्मान में अपना सिर झुकाते थे। उसका अयाल गरज के बादलों की तरह काला हवा में लहराता था और उसकी अंबर आंखें अपने साम्राज्य पर तीव्रता से देख रही थीं। निष्ठा। प्रत्येक दिन बारफू मैदानों में गश्त करता था, प्राणियों के बीच शांति सुनिश्चित करता था। जब वह गुजरता था तो हाथी अभिवादन में अपनी सूंड बजाते थे, जेब्रा आदरपूर्वक सिर हिलाते थे, और यहां तक कि शरारती जब वह प्रकट हुआ तो बंदर शांत हो गए। उसने डर से नहीं, बल्कि निष्पक्षता से शासन किया। उसने कमजोरों की रक्षा की, बिना कारण नुकसान पहुंचाने वालों को दंडित किया, और कभी भी अपनी आवश्यकता से अधिक शिकार नहीं किया। एक समुद्र। बेटे, एक भयानक सूखा देश पर छा गया था। नदियां धूल में तब्दील हो गईं और भोजन दुर्लभ हो गया। जानवर बेचैन हो गए। विद्रोह की फुसफुसाहट घास के माध्यम से फैल गई, जिसका नेतृत्व जारू नाम के एक चालाक लकड़बग्घे ने किया, जो दावा किया गया कि बारफू का समय बीत चुका है। बारफू ने प्राचीन बरगद के पेड़ के नीचे एक बड़ी सभा बुलाई। शांत शक्ति के साथ उसने अपने लोगों से कहा, मैंने अपने लिए नहीं, बल्कि तुम्हारे लिए शासन किया है। यदि मुझे विश्वास है कि मैं अब आपकी सेवा नहीं करता, तो मैं एक तर हो जाऊंगा। एक खामोशी छा गई। फिर भी से एक बूढ़े कछुए ने अपनी आवाज उठाई, हमें एक यादा ओरदार राजा की जरूरत नहीं है, केवल एक सच्चे राजा की। और तुम, बारफू, अभी भी हमारे राजा। जानवर सहमति में दहाड़ उठे। झारू परछाइयों में छिप गया, और बाराफू, सच्चा राजा, वहीं रहा जैसा पहले ही, बुद्धिमान, चौकन्ना और बहादुर।